वेलकम टू यूट्यूब चैनल सिविल सर्विस एजुकेशन, जहां आपको यूपीएससी एंड अदर सिविल सर्विस एग्जामिनेशंस रिलेटेड करंट अफेयर्स और भी बहुत कुछ मिलेंगे। आज का हमारा टॉपिक है करंट अफेयर्स ऑफ 31 जुलाई 2021। वीडियो के आखिर में एक मोटिवेशनल कोट भी दिया गया, जब जरूर देखें, जो आपके फ्यूचर को ब्राइट और गोल्स को अचीव करने में हेल्प करेगी। पहला पॉइंट, एंश्योर एक्सेस टू वैक्सीनेशन फॉर ऑल। There is need to keep the focus of COVID vaccination on the most vulnerable groups to ensure that vaccination is equitable and accessible to all. तो हेल्थ सेक्रेटरी राजेश भूषण की तरफ से कहा गया है कि वैक्सीनेशन सबके लिए एक समान करनी पड़ेगी। जितने भी वल्नरेबल ग्रुप्स है, मतलब जिनको वैक्सीनेशन की मस्ट जरूरत है, उनको पहले वैक्सीनेट किया जाएगा और इक्वली वैक्सीनेट किया जाएगा, ताकि किसी को कम किसी को ज्यादा ऐसा ना हो। नेक्स्ट, excess deaths in Punjab are 3 times official COVID-19 toll. The number of excess deaths registered by civil registration system in Punjab ever since the COVID-19 pandemic hit from April 2020 to May 2021 was an estimated 47,571, which is 3.3 times the official reported figure of 14,450. So official report जो की गई थी COVID-19 डेथ पंजाब में, वो था 14,450 कोविड डेथ, लेकिन सिविल रजिस्ट्रेशन सिस्टम में जांच करने के बाद देखा गया है कि अप्रैल 2020 से लेकर मई 2021 तक 47,571 लोग मारे गए हैं पंजाब में। नेक्स्ट, CMC Vellore to hold mixed vaccine trial. The Drug Controller General of India has approved the clinical trial to evaluate if a mixed vaccine combination can work as opposed to the current policy of both doses in the same vaccine. So अभी जहां पे आप वैक्सीन लेने जाओगे तो आपको सेम डोज वैक्सीन दी जाएगी। अगर पहला डोज कोविशील्ड का दिया गया है तो नेक्स्ट डोज भी कोविशील्ड का ही दिया जाएगा। पहला डोज कोवैक्सीन का दिया गया है तो नेक्स्ट डोज भी, सेकंड डोज जो है वो भी कोवैक्सीन का ही होगा। लेकिन क्रिश्चियन मेडिकल कॉलेज CMC वेलोर, उन्होंने कहा कि हम लोग एक ट्रायल कंडक्ट करने वाले हैं, और ये ट्रायल क्या होगा, जिनको फर्स्ट डोज कोविशील्ड दिया जा रहा है, अगर उनको सेकेंड डोज कोवैक्सीन दी जाए तो क्या वो वैसा ही काम करेगा या बहुत ज्यादा कम काम करेगा, या फिर कोई साइड इफेक्ट ज्यादा हो सकती है, ये होगा। तो ये जो ट्रायल है, उन्होंने कहा कि हम लोग ये ट्रायल करना चाहते हैं कि अगर ऐसा किया गया तो फिर वैक्सीन की जो कमी है वो कमी और नहीं रहेगी, क्योंकि 80% वैक्सीन जो है वो कोविशील्ड ही दिया जा रहा है इंडिया में और 20% कोवैक्सीन दी जा रही है। तो कोवैक्सीन का बहुत ज्यादा वैक्सीन जो है वो लेफ्ट ओवर रह जा रहा है, तो उसको यूज करने के लिए कोई एक रास्ता निकालना पड़ेगा। सो ड्रग्स कंट्रोल जनरल ऑफ DCGI ने कहा कि ठीक है, आपको ये क्लिनिकल ट्रायल के लिए अप्रूव किया जाता है। नेक्स्ट, Supreme Court to hear plea against snooping next week. The Supreme Court on Friday agreed to hear next week a petition filed by senior journalist N. Ram and Sashi Kumar for an independent investigation headed by a former or a sitting judge of mass surveillance of more than 140 potential targets, including journalists, lawyers, ministers, opposition politicians, constitutional functionaries and civil society activists using the military-grade Israeli spyware Pegasus. So, सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया एन रमन्ना ने कहा कि ठीक है, एक पिटीशन वहां पे फाइल हुआ था सीनियर जर्नलिस्ट एन राम और शशि कुमार की तरफ से कि एक प्राइवेट इन्वेस्टिगेशन की जाए। तो ये जो प्राइवेट इन्वेस्टिगेशन की जाएगी, ये एक इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेशन होगी और इसे अप्रूव भी कर दिया गया है। जो फॉर्मर जज और सिटिंग जज मिलकर ये इन्वेस्टिगेशन करेंगी और ये इन्वेस्टिगेशन होगा इजरायली स्पाईवेयर पेगासस के खिलाफ, जिसके यूज करने के बाद 142 पोटेंशियल टारगेट्स के ऊपर निगरानी रखी गई थी, सर्वेलेंस किया गया था, उनको उनके पर्सनल स्पेस में एंटर किया गया था। जर्नलिस्ट हो, लॉयर्स हो, मिनिस्टर्स हो, हर एक को इन्होंने टारगेट किया था। तो इसके खिलाफ जो इन्वेस्टिगेशन है वो की जाएगी। नेक्स्ट, फार्मिंग आइडियाज स्प्राउट ऑन सोशल मीडिया एंड इट्स रिच हार्वेस्ट. Pune-based agro-analyst Deepak Chavan, who started the Indian Farmers Club on Clubhouse in June, believes social media is a powerful means of expression for farmers. So, फार्मिंग अब सोशल मीडिया में भी आ चुकी है, और दीपक चवन जो कि पुणे बेस्ड एग्रो एनालिसिस है, उन्होंने कहा कि ये जो सोशल मीडिया है ये बहुत ही पावरफुल एक मशीन है, जिसके थ्रू आप खराब काम भी कर सकते हो, तो लेकिन इसके थ्रू आप अच्छे काम भी कर सकते हो। और उन्होंने ही इंडियन फार्मर्स क्लब ऑन क्लब हाउस उन्होंने ओपन किया, स्टार्ट किया, जहां पे इंडिया के हर एक कोने से फार्मर्स जो है इसमें ज्वाइन हो सकते हैं और वहां पे जितने भी एग्रीकल्चर रिलेटेड बातचीत है उसको डिस्कस किया जा सकता है। इन 30 सेशंस हेल्ड सो फार इन मराठी एंड ओकेशनली हिंदी, अराउंड
100 farmers, mostly from Maharashtra, discuss horticulture, vegetable harvesting, crop management, sowing time, marketing and innovation. So अब तक 30 सेशन किया गया है, मराठी में किया गया है और कुछ कुछ हिंदी में भी किया गया है. 100 फार्मर्स उसमें ज्वाइंट हुए अब तक और ज्यादातर फार्मर जो है वो महाराष्ट्र से बिलोंग करते हैं. उन्होंने हॉर्टिकल्चर के ऊपर, वेजिटेबल हार्वेस्टिंग, क्रॉप मैनेजमेंट, सोविंग टाइम, मार्केटिंग, इनोवेशंस, ये सब के बारे में उन लोगों ने डिस्कस किया. सो इससे क्या होता है, इससे जो फार्मर्स को जो नहीं पता होता है उनको वो पता चलता है, उनको एजुकेशन मिलती है इसके बारे में, नई नई चीज, नए नए इनोवेशंस के बारे में उसको उनको पता चलता है. सो ये एक तरह से सबको एडुकेट करने का एक तरीका है जिससे फार्मिंग और भी ज्यादा बेहतर बनाया जा सकता है. नेक्स्ट, organized blockade on border ends. The situation on the Assam-Mizoram border remained tense but under control as CRPF troops have started patrolling National Highway 306 between the two states. So असम और मिजोरम के बीच अभी भी टेंशन उतनी ही ज्यादा है जितनी पहले थी, लेकिन अभी फिलहाल सीआरपीएफ के जवान वहां पे मौजूद है. नेशनल हाईवे 306 जो दोनों स्टेट्स को डिवाइड करती है, वहां पे उन लोग पेट्रोल करते हैं, तो अभी सिचुएशन जो है वो अंडर कंट्रोल में है. Officials in Assam's Barak Valley said organized blockade on Assam's road leading to Mizoram had been lifted and no group was now out on the streets trying to stop truckers. So कुछ जो ट्रकर्स है जो एक स्टेट से दूसरे स्टेट्स जाते हैं, जिनको सामान पहुंचानी होती है, उनको स्टेट्स के हाईवेज को यूज करने पड़ती है. सो मिजोरम से अगर कोई ट्रक आ रहा था तो लोग वहां पे रुकते थे, ट्रक को तोड़फोड़ करते थे, बहुत कुछ करते थे. सो फिलहाल वैसा कुछ नहीं किया जा रहा है और जो रोड है उससे भी खोल दिया गया है. नेक्स्ट, Lovelina assures India of second medal. India's quest for second medal in the Tokyo Olympics gained a fillip as Lovelina Burgoyne punched her way into the women's welterweight 69 kg boxing semi-final, which guaranteed her bronze. During Friday's quarterfinal, Lovelina defeated Ni Chen Chen of Chinese Taipei through a 4-1 split decision. So India का सेकंड जो मेडल है वो गारंटी हो चुका है, कंफर्म हो चुका है कि एटलीस्ट ब्रोंज मेडल इंडिया में आ सकता है. लवलीना बोर्गोइन जो कि वुमेन्स वेल्टरवेट बॉक्सर है, उन्होंने सेमीफाइनल क्वार्टर फाइनल बाउट में चाइनीज टेपी की बॉक्सर को हराया 4-1 स्प्लिट डिसीजन में और अब वो सेमीफाइनल में भाग लेने वाली है. सो अगर वो जीतती है तो फिर उनके नाम सिल्वर या गोल्ड पक्का हो जाएगा, लेकिन फिलहाल उनके लिए ब्राउन्स पक्का है. नेक्स्ट, ozone levels exceeding permitted levels study. A Center for Science and Environment study has found that ozone levels are exceeding the permitted levels even during winter in Delhi and NCR, making the smog more toxic. So, Center of Science and Environment की स्टडी से ये देखा गया है कि ओजोन लेवल जो है वो दिल्ली एनसीआर में बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है और इवन विंटर में जब ओजोन लेयर उतनी ज्यादा नहीं बढ़ती है, वहां पे देखा जा रहा है कि परमिटेड लेवल जो है उससे ज्यादा ओजोन लेवल बढ़ रहा है. और इसके वजह से जो वहां पे स्मोक होती है, जो फॉग जैसा स्मोक होता है, वो और भी ज्यादा टॉक्सिक हो जा रही है, मतलब लोगों के हेल्थ के लिए बहुत ही नुकसानदायक हो जा रही है. Ozone, a highly reactive gas and dangerous for those suffering from respiratory conditions and asthma, is becoming more widespread in Delhi NCR across all seasons. So अब ये देखा जा रहा है कि ओजोन जो कि एक हाईली रिएक्टिव गैस है और जिनको रेस्पिरेटरी कंडीशंस है या फिर जिसको एस्थमा है, उनके लिए ये और भी ज्यादा प्रॉब्लमदायक हो जाएगी क्योंकि ये उनको ज्यादा ही इफेक्ट करता है. और दिल्ली एनसीआर में अब हर एक सीजन में देखा जा रहा है कि स्मोक और टॉक्सिक हो रही है, ओजोन लेयर बढ़े जा रहा है. नेक्स्ट, core sectors grew 8.9% in June. Output at India's 8 core sectors grew by 8.9% in June, but the pace remained below the production levels seen before the COVID-19 pandemic. So, 8 core sectors में देखा गया है कि इंडिया का ग्रोथ 8.9% से हुआ है, लेकिन फिलहाल ये भी देखा गया है कि कोविड-19 पैंडेमिक की वजह से जो प्रोडक्शन लेवल है वो उसके कोरोना के पहले जो प्रोडक्शन लेवल थी उससे कम है, उससे नीचे है. इस वजह से ज्यादा ग्रोथ नहीं हो पा रही है, फिर भी ग्रोथ हो रही है. नेक्स्ट, पाक यूएस एनएसएस डिस्कस अफगान सेटलमेंट. पाकिस्तान नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर मोईद यूसुफ met with his American counterpart Jake Sullivan in Washington, during which the two leaders discussed the urgent need for reduction in violence and negotiated political settlement in Afghanistan. So अफगानिस्तान में जो तालिबान और अफगानिस्तान गवर्नमेंट के बीच में जो वायलेंस चल रही है उसको लेके पाकिस्तान
नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर मोहित यूसुफ और अमेरिकन काउंटर पार्ट जेक सलिवन ने एक मीटिंग की और ये कहा गया कि उनको नेगोशिएट करना पड़ेगा जो इतनी ज्यादा वायलेंस हो रही है अफगानिस्तान में, और ये वायलेंस को उन लोगों को मिलके रिड्यूस करना पड़ेगा, नहीं तो बहुत ज्यादा नुकसान हो जाएगा। Next, China seizes consignment of world maps. Customs officials in China have seized a large consignment of world maps meant for export for showing Arunachal Pradesh as a part of India, the official media report on said. So, चाइना के कस्टम ऑफिशियल्स जो है वो एक बहुत बड़ी कंसाइनमेंट थी वर्ल्ड मैप्स की, उसको उन लोगों ने अपने गिरफ्त में कर लिया है, सीज कर लिया है। इसलिए सीज किया गया है क्योंकि वो मैप में दिखाया गया है कि अरुणाचल प्रदेश जो है वो इंडिया का पार्ट है। तो ऑब्वियसली अरुणाचल प्रदेश इंडिया का पार्ट है, लेकिन चाइना के अनुसार अरुणाचल प्रदेश का नॉर्थ ईस्ट इंडियन स्टेट जो है वो चाइना क्लेम करती है कि वो साउथ तिब्बत का एक पार्ट है, वो इंडिया का नहीं है। सो इस वजह से चाइना बहुत ज्यादा एफर्ट दे रही है उसको अपने कब्जे में करने के लिए, लेकिन इंडिया ने भी कहा कि नहीं, अरुणाचल प्रदेश हमेशा से इंडिया का पार्ट था और इंडिया का पार्ट ही रहेगा। वो इंडिया का इंटीग्रल पार्ट है और इनएलिएनेबल पार्ट है, उसको कोई छीन नहीं सकता। नेक्स्ट, डेल्टा वेरिएंट एज कॉन्टेजियस एज चिकन पॉक्स। सो द डेल्टा वेरिएंट ऑफ कोरोनावायरस इज एज contagious as chickenpox, probably causes more severe diseases than past strains, and breakthrough cases in vaccinated individuals may be transmissible as unvaccinated cases. तो यूएस गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट की तरफ से लीक किया गया है कि कहा गया है कि डेल्टा वेरिएंट जो है वो चिकन पॉक्स से भी ज्यादा खतरनाक है, मतलब इतना ज्यादा खतरनाक जितने कोरोना वायरस के प्रीवियस कुछ स्ट्रेन्स जो थे, वेरिएंट्स जो थे, वो भी इतने खतरनाक नहीं थी जितना डेल्टा वेरिएंट है। और जो वैक्सीन ले चुके हैं उनको भी ये हो सकता है, जैसे जो लोग वैक्सीन नहीं लिए हैं उनको जैसे ये हो सकता है डेल्टा वेरिएंट, वैसा वैक्सीनेट पीपल को भी हो सकता है। सो अगर आप वैक्सीनेटेड हो और आपको लगता है कि आप सेफ हो, नहीं, आपको भी प्रोटोकॉल्स मान के चलना पड़ेगा। एंड नेक्स्ट इज इंपॉर्टेंट डेज, और 31 जुलाई का इंपॉर्टेंट डे है वर्ल्ड रेंजर डे। लास्ट बट नॉट द लीस्ट इज टुडेज कोट, और आज का मोटिवेशनल कोट है, लैक ऑफ डायरेक्शन not lack of time is the problem, we all have 24 hours a day. So अक्सर हम लोग ऐसा कहते हैं कि हमारे पास वक्त नहीं था इसलिए हम ये नहीं कर पाए, वक्त की कमी की वजह से हम लोग इसमें सक्सीड नहीं हो पाए। नहीं, ऐसा नहीं है, हमारे पास डायरेक्शन की कमी है, हमारे पास मेहनत करने की कमी है, हमारे पास टाइम की कमी नहीं है, क्योंकि टाइम हर एक के पास 24 घंटे ही होते हैं एक दिन के, किसी को 25 घंटे 26 घंटे नहीं मिलते, सबको 24 घंटे ही मिलते। तो टाइम का एक्सक्यूज देना गलत होगा, क्योंकि वही टाइम में अगर कोई और इंसान ठीक तरीके से काम कर सकता है तो फिर आप क्यों नहीं कर सकते? इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि आपको सही डायरेक्शन नहीं मिली, आप सही तरीके से मेहनत नहीं कर पाए। सो टाइम का बताना कि टाइम नहीं था मेरे पास, टाइम का एक्सक्यूज देना, ये गलत होगा। डायरेक्शन नहीं है, मेहनत नहीं है, ये सही बात होगी। सो आप सही डायरेक्शन में जाए, मेहनत करें, और जितना भी टाइम आपके पास है उन टाइम का सही उपयोग करें, तब जाके आप सक्सेसफुल बन सकते हो। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। थैंक यू।